कुछ लोग सुकून के लिए घूमते हैं, मुझे तो ये मिट्टी और पत्तों में ही मिल जाता है। जब इन्हें देखती हूँ लगता है जिंदगी कितनी सिंपल है, बस उगते रहो, खिलते रहो और रोशनी की तरफ बढ़ते रहो। हर पौधा एक मैसेज देता है, तुम्हारा वक्त आएगा, बस अपनी रूट्स मजबूत रखो। हैप्पी गार्डनिंग।